आजकल लगभग सभी घरों में खाने को गर्म करने के लिए माइक्रोवेव का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि माइक्रोवेव जो है इसमें खाना जल्दी गर्म हो जाता है। तो क्या है इसका कारण कि जिसमें माइक्रोवेव में खाना जल्दी पक जाता है? आज की वीडियो में हम लोग इसी के बारे में बात करने वाले हैं। माइक्रोवेव जो है इसमें खाना जल्दी पक जाता है, इससे समय और ईंधन दोनों की बचत होती है। पर हमने इसके बारे में कभी नहीं सोचा कि इसमें खाना जल्दी गर्म क्यों होता है। दरअसल जब कोई भोजन सामग्री को माइक्रोवेव में रखा जाता है तो भोजन पर माइक्रोवेव तरंगे गिरने लगती है। इन तरंगों में कुछ प्रकाश तरंगे और कुछ एक्स तरंगे होती है। ये तरंगे जब भोजन पर पड़ती है तो ये भोजन में उपस्थित परमाणुओं में शक्ति प्रदान करती है और ये परमाणु एक दूसरे से टकराकर ऊर्जा उत्पन्न करते हैं। यह परमाणु जब एक दूसरे से टकराते हैं तो अधिक मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न होती है, जिससे इस ऊर्जा से खाना जो है यह कम समय में पकने लगता है। दोस्तों, हमने देखा होगा जब हम कुकर में किसी भी चीज को पकाते हैं तो सीटी जब भाप बनती है तभी आती है और भाप से हमारा खाना पकता है। पर माइक्रोवेव में जब हम खाने को अंदर रखते हैं तो माइक्रोवेव में तरंगों के सहारे खाना पकाया जाता है। माइक्रोवेव में प्रकाश तरंगे और एक्स तरंगे जो है यह भोजन पर पड़ती है और इससे भोजन के ऊपर जो लेयर होती है इसमें उपस्थित जो परमाणु होते हैं यह इस तरंगों से ऊर्जा प्राप्त करते हैं और एक दूसरे परमाणुओं को भी ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए एक्साइटेड करते हैं। यह तरंग जब परमाणु पर पड़ती है तो परमाणु ऊर्जा उत्पन्न करते हैं और यही ऊर्जा से खाना जल्दी पकता है। तो दोस्तों, माइक्रोवेव में खाना जल्दी पकने का यही कारण था। तो आपको हमारी दी गई जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करें। यदि आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना व शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ यदि आप हमारी आज की वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि आप हमारी आज की वीडियो इंस्टाग्राम और फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे अकाउंट को फॉलो जरूर करें। लास्ट तक वीडियो से बने रहने के लिए, अपना अमूल्य समय देने के लिए धन्यवाद। दोस्तों, आप सभी का जय हिंद, जय भारत, जय माता दी।